Welcome to Dental and Ayurveda, a channel for basic dental sciences and Ayurvedic sciences. Our today's chapter is Introduction to Dental Anatomy, which is a subject of BDS first year. And our today's topic is Definition of Dental Anatomy, Nomenclature of Basic Tooth Anatomy, and Mammalian Dental Formula. So let's start with the definition of dental anatomy. So professional courses mein jo definition hoti hai wo word to word yaad honi zaruri hoti hai, because each and every word has a meaning. So we cannot frame them on our own. So today we are going to see ki kaise hum definition ka meaning nikal ke fir usse yaad karte hain, so it is easier. So definition of dental anatomy as per Wheeler's is that it is study of development, morphology, function and identity of each teeth in human dentition. Ab iska har word ka ek matlab hai. Development means how does teeth grows, morphology means how does teeth appear, function what is the function of teeth, and identity means how can we identify ki kaun sa tooth kaun sa hai just by seeing to them. Also it includes as well as the way in which teeth relate in shape, form, structure, color and function to other teeth in same dental arch. Iska matlab ek teeth uske baki ke dental arch ke teeth ke sath kaise related hai, and two teeth in opposite dental arch, matlab opposite dental arch ke teeth ke sath kaise related hai. Let's see it with the help of a diagram that what do we mean by same dental arch and opposite dental arch. So, jo hum dekh rahe hain screen pe, the upper diagram is of maxilla, that is upper dental arch, and the lower diagram is of mandible, jo lower jaw hai, to usme lower dental arch. So, tooth ki form, function, color, size, shape, ye sirf uske individual लुक्स के अकॉर्डिंग नहीं डिसाइड होती, इट इज़ ऑल्सो डिसाइडेड कि उसके एडजसेंट टूथ कैसे हैं. सो जो डेंटल एनाटमी है, इट डील्स विद द फैक्ट कि एक टूथ उसके सिमिलर डेंटल आर्चेस के कैसे से कैसे रिलेटेड है. एंड ऑफ कोर्स जब हम मास्टिकेशन करते हैं, जब हम च्यूइंग करते हैं, तो देयर इज़ अ पर्टिकुलर फॉर्म कि ऊपर के जो टीथ हैं वो नीचे के टीथ के साथ ऑक्लूड करते हैं, तो ऑफ कोर्स ऑपोजिट डेंटल आर्ट से कैसे रिलेटेड है. नाउ लेट्स सी नोमेनक्लेचर ऑफ टूथ. सो इन दिस वी विल बी लर्निंग अबाउट वेरियस बेसिक टर्म्स ऑफ ओरल एनाटमी व्हिच आर यूज्ड रैंडमली. सो लेट्स स्टार्ट विद मैक्सिला. वी नो मैक्सिला इज आर अपर जॉ, जो हमारा ऊपर का जॉ होता है, इट इज नोन एज मैक्सिला. देन सेकेंड इज मैंडिबल. आर लोअर जॉ इज नोन एज मैंडिबल. जो लोअर जॉ है, जो मूवेबल है, हम च्यू करते हुए जिसे मूव करते हैं, दैट इज मैंडिबल. ऑल्सो नोट द फैक्ट मैक्सिला इज इमूवेबल वाइल मैंडिबल इज मूवेबल. थर्ड टर्म इज प्राइमरी डेंटिशन. अब किसी भी चीज में प्राइमरी वर्ड आ जाता है, इट मीन्स इट बिलोंग्स टू द फर्स्ट स्टेज ऑफ डेवलपमेंट. एंड ऑफकोर्स जो हमारे मिल्क टीथ होते हैं वो पहले आते हैं. That is the reason why milk teeth को primary dentition भी कहते हैं. Primary means first stage. Then comes deciduous dentition. Deciduous मतलब जो fall off हो जाते हैं, which are not permanent. तो milk teeth fall off हो जाते हैं, इसीलिए they are also known as deciduous dentition. So milk teeth is known as primary dentition as well as deciduous dentition. Then the next term is succedaneous dentition. तो हमारे जो परमानेंट टीथ होते हैं, जो मिल्क टीथ फॉल ऑफ होने के बाद आते हैं, उसे सक्सेडिनस डेंटिशन इसलिए कहते हैं बिकॉज सक्सेडिनस इज डिराइव फ्रॉम द वर्ड सक्सीडिंग, मतलब जो फर्स्ट स्टेज के बाद आता है, जो प्राइमरी स्टेज के बाद आता है. नेक्स्ट टर्म इज परमानेंट डेंटिशन, जो कि फॉल ऑफ नहीं होते हैं, थ्रू आउट द लाइफ रहते हैं. So there is a condition here which is denoted by red star here ki fall off nahi hote jabki kuch conditions hoti hai, jaise periodontal disease hoti hai, dental caries hoti hai, ya trauma hota hai, jis case mein teeth jo hai unusually fall off ho jate hain. Now
The other term is heterodont. Hetero means unequal. There are two terms, homo and hetero. Hetero means unequal and don't means teeth. तो हम अगर अपनी tongue को अपने teeth पे touch करेंगे तो we'll notice कि our teeth are of different shapes. सब equal नहीं है. That is the reason why they are known as heterodont. Then comes diphyodont. Di means twice, phyo means appears, dont means teeth. So we know that our teeth appears usually twice in our life. First is the milk teeth and the other is permanent teeth. That is why diphyodont. Then we have the term thecodont. Thecodont matlab ki hamare jo tooth hai wo jaw ki socket mein present hai. So these are the three words, hetero, diphyo and thecodont, used to describe human dentition. And we can see it in this diagram clearly कि जो बेबी टीथ हैं या फिर जो मिल्क टीथ हैं, दैट इज रिप्रेजेंटेड हियर ऑन द लेफ्ट साइड एंड द परमानेंट टीथ आर रिप्रेजेंटेड ऑन द राइट साइड. तो जो मिल्क टीथ हैं, दे आर एम्बेडेड इन द सॉकेट ऑफ बोन. ऑल्सो ये सारे टीथ जो हैं अनइक्वल हैं. अब आर नेक्स्ट टॉपिक इज डेंटल फॉर्मूला. सो बिफोर आई एक्सप्लेन यू डेंटल फॉर्मूला, लेट मी टेल यू कि कौन कौन से तरीके के टीथ प्रेजेंट होते हैं माउथ में. तो जो हमारे आगे के टीथ होते हैं, दीज आर नोन एज सेंट्रल इंसाइजर. देन सेंट्रल इंसाइजर के बाद के जो होंगे वो होंगे लेटरल इंसाइजर. देन वी हैव कैनाइन. अडल्ट में और बेबीज में यहाँ तक सेम होता है. ऑल द अडल्ट एंड बेबीज हैव लेटरल इंसाइजर, सेंट्रल इंसाइजर एंड कैनाइन. बट बेबीज में जो प्री मोलर्स होते हैं वो एबसेंट होते हैं, जबकि जो अडल्ट होते हैं उनमें प्री मोलर दे आर प्रेजेंट. देन जो किड्स होते हैं अप टू द एज ऑफ 10 ईयर्स, उनमें जो है सिर्फ दो ही मोलर्स प्रेजेंट होते हैं, फर्स्ट मोलर एंड सेकेंड मोलर. जबकि अडल्ट में तीन मोलर्स प्रेजेंट होते हैं, फर्स्ट मोलर, सेकेंड मोलर एंड थर्ड मोलर. थर्ड मोलर को विजडम टूथ भी कहते हैं, अक्लदार, जो कि वेस्टिजियल होता है एंड कुछ ही लोगों के आता है. सो इट इज़ नॉट नेसेसरी. सो इन टोटल जो किड्स होते हैं उनमें टीथ होंगे 10 इन द मैक्सिलरी आर्च, 10 इन द मैंडिबुलर आर्च, दैट मीन्स 20. वी हैव 20 डेसीडुअस टीथ. देन जो अडल्ट होंगे उनमें होंगे 16 इन द मैक्सिलरी आर्च एंड 16 इन द मैंडिबुलर आर्च. नाउ लेट अस लुक एट फॉर्मूला ऑफ मेमेलियन टीथ. सो व्हाट एक्चुअली इज डेंटल फॉर्मूला? डेंटल फॉर्मूला हर एक स्पीशीज के लिए डिफरेंट होता है एंड इट पर्टिकुलरली डिनोट्स कि कौन सी स्पीशीज में कितने टीथ हैं और कैसे टीथ हैं. सो इट इज़ द फॉर्मूला यूज टू डिफरेंशिएट ह्यूमन डेंटिशन फ्रॉम अदर स्पीशीज. इसीलिए डेंटल फॉर्मूला इम्पॉर्टेंट है. देर आर सर्टेन रूल्स टू राइट डेंटल फॉर्मूला. हम यूजली मैक्सिलरी और मैंडिबुलर आर्च को डिनोट करने के लिए लाइन बनाते हैं. जो लाइन से ऊपर होगा वो मैक्सिलरी नंबर का, मैक्सिलरी टूथ का नंबर होगा, और जो लाइन से नीचे होगा वो मैंडिबुलर टूथ का नंबर होगा. एंड हम कंप्लीट आर्च का टूथ नंबर नहीं देते, हम ओनली हाफ आर्च का टूथ नंबर देते हैं. इसका मतलब जो डेंटल फॉर्मूला लिखेंगे उसमें सिर्फ हाफ आर्च के टूथ होंगे, लाइन के ऊपर मैक्सिलरी टीथ होंगे और लाइन के नीचे मैंडिबुलर टीथ होंगे. सो दिस इज द वे वी डिनोट अ डेंटल फॉर्मूला. नाउ लेट अस सी दैट व्हाट आर द वेरियस डिनोशंस वी यूज इन डेंटल फॉर्मूला. सो वेरियस डिनोटेशंस विच वी यूज इन डेंटल फॉर्मूला, इसका मतलब है कि हम हर टूथ को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे. सो आई रिप्रेजेंट्स इंसाइजर्स, सी रिप्रेजेंट्स कैनाइंस, पी एम रिप्रेजेंट प्री मोलर्स एंड एम रिप्रेजेंट मोलर्स. हम इन सभी डिनोटेशंस का यूज़ करते हैं सो टू टेल कि कितने नंबर ऑफ टीथ प्रेजेंट है हर कैटेगरी के इन दैट गिवन स्पीशीज. एंड हियर वी आर टॉकिंग अबाउट ह्यूमन डेंटल फॉर्मूला, तो वी विल बी टॉकिंग कि कितने नंबर ऑफ टीथ प्रेजेंट है ह्यूमन में. नाउ लेट अस स्टार्ट विद द डेंटल फॉर्मूला ऑफ डेसीडुअस टीथ. तो हमने देखा कि जो डेसीडुअस टीथ या बेबी टीथ या मिल्क टीथ होते हैं, दोज आर
20 in number, 10 in maxillary arch and 10 in mandibular arch. And the dental formula for this is 2 incisors in maxillary, 2 incisors mandibular. 1 canine maxillary, 1 canine mandibular, 2 molars maxillary and 2 molars mandibular. And babies mein premolars absent hote hain, isliye premolar nahi dikhaye gaye. Now we will see कि जो अडल्ट होते हैं उनमें परमानेंट टूथ का क्या डेंटल फॉर्मूला होता है. तो परमानेंट टीथ कितने होते हैं अडल्ट में? 32, 16 मैक्सिलरी 16 मैंडिबुलर एंड इट इज 2 इंसाइजर्स मैक्सिलरी एंड 2 इंसाइजर्स इन द मैंडिबुलर हाफ आर्च. रिमेंबर हम हाफ आर्च की बात कर रहे हैं, कंप्लीट आर्च में डबल हो जाएंगे. देन वी हैव 1 कैनाइन मैक्सिलरी हाफ आर्च, 1 कैनाइन मैंडिबुलर हाफ आर्च, 2 premolars maxillary half arch, 2 premolars mandibular half arch and 3 molars in maxillary and mandibular half arch each. So in total 16 in half arch, that means 32 in both the arches. So thank you for watching. Please like, share, subscribe if you found it knowledgeable and are ready to read. Notes are available on Instagram page.